लोगों में रात के टाइम अपने दांत ग्राइंड करने की यानी बहुत जोर से दबाने की, क्लेंच करने की आदत होती है। ये आदत उनको एंजाइटी, स्ट्रेस या कुछ बच्चों में एग्जाम्स करीब हों तो ये आदत डेवलप हो जाती है, जिसकी वजह से उनके दांत और उनका जो टेम्पोरोमैंडिबुलर जॉइंट है, यहाँ पे जो जॉइंट होता है, उस पर बहुत ज्यादा इसके नुकसानात हैं। जैसे दांत की जो ऊपर वाली सरफेस है, इनेमल, वो वियर होना शुरू हो जाती है और जो जॉइंट है उसके इश्यूज शुरू हो जाते हैं। अब इसके रीजन कोई भी हो, इसका हल ये होता है कि आप डेंटिस्ट को चेक करवाएं। वो आपके दांतों का मुआयना करेंगे, वो आपके सिम्टम्स पूछेंगे। ज्यादातर पेशेंट्स खुद भी अवेयर नहीं होते कि उनको ये आदत है ग्राइंडिंग करने की रात को, लेकिन उनके दांतों का मुआयना करके या उनके सिम्टम्स से हमें ये पता चलता है। अब इसका हल ये होता है कि हम पेशेंट को एक नाइट गार्ड या माउथ गार्ड भी इसको कहते हैं, वो बना के दे देते हैं। ये इस तरह का एक ट्रे होती है जो आपके दांतों के ऊपर फिक्स आ जाती है। रात के टाइम ये यूज करनी होती है। कुछ टाइम आप ये यूज करेंगे तो फिर आपकी जो हैबिट है वो ब्रेक हो जाएगी, और जब आप ये यूज कर रहे होंगे तो जो फोर्सेस हैं वो आपके दांतों पे या आपके जो ज्वाइंट है वहां पे नहीं लगेंगी, तो आपकी आदत छूट जाएगी आहिस्ता आहिस्ता। अगर आपको इस तरह की कोई आदत है या आपके दांतों का स्ट्रक्चर ऊपर से खत्म हो रहा है, जो ओक्लूजल सरफेस है दांत की वो वियर हो रही है, तो आप डेंटिस्ट को चेक करवाएं, वो आपको मुआयना करेंगे। अगर तो ग्राइंडिंग की वजह से आपको इश्यूज हो रहे हैं तो फिर माउथ गार्ड वो आपको बना के दे देंगे। अगर कोई और इशू है तो वो फिर एड्रेस कर लेंगे।